अरे आज चुटकी का पागल बनाऊंगा। अबे यार मुझसे भी नुकसान होता रहता है। अबे चिंटू रुक जा, इनको मैं उठा दूंगी। अरे ये क्या मेरा पागल बनाएगा, इस पागल तो मैं इसका बना दूंगी। ये चुटकी इतना मंदा मंदा काम कर रही है, कुछ खाती नहीं है क्या? अबे ये तो ऐसे ही भोगता रहता है। चलो जल्दी से मैं टॉफी को जेब में भी धर लेती हूँ। ये चिंटू तो एक नंबर का पागल है। ये पकड़ चिंटू अपनी टॉफियाँ। अरे ले चुटकी अपने काम करने का गिफ्ट। अरे नहीं चिंटू ये मुझको नहीं चाहिए। और चुटकी ले ले प्लीज। अरे नहीं चाहिए। अबे चुटकी तुझको चाहिए क्या? चिंटू तू बस इस वीडियो को लाइक करवा दे प्लीज, मेरे लिए इतना बहुत है। अरे दोस्तों चुटकी के लिए कर दो इस वीडियो को लाइक।